Bismillahirrahmanirrahim. Welcome students to class 10. Hopefully you will be fine and doing good. Today we are going to start our chapter number 1, Bromming Techniques. Hopefully you have remember in class 9 you have learned many more concepts of computer. But all those concepts are related to computer hardware. जैसे हम लोगों ने देखा था how to computer developed, generations of computer, how to network establish, how to topology establish, etc. computer security etc. But in this subject we will study about programming. About software, all those concepts are related to computer hardware, but in this chapter we will discuss about software, about programming, how to program design, what is programming. Programming basically kya hota hai, program set of instructions hoti hai, theek hai. To isme hum programming ke bare mein padhenge ki hum ek program ko kaise design karenge, उसको कैसे एनालाइज करेंगे और उसको कैसे यूज करेंगे. दिस लेसन वी विल डिस्कस द फॉलोइंग कंटेंट्स: इंट्रोडक्शन, अंडरस्टैंडिंग द प्रॉब्लम. द प्रॉब्लम, ओके. फर्स्ट ऑफ ऑल हियर आई एम गोइंग टू स्टार्ट रीडिंग फ्रॉम पेज नंबर 1, इंट्रोडक्शन. दिस चैप्टर एम्फसाइज टू इम्पोर्टेंट एरियाज फॉर द रेस्ट ऑफ द टेक्स्ट. फर्स्ट इट रिव्यू द फ्रेम work within which computer science and the study of algorithms and data structure must fit. In particular, the reason why we need to study these topics and how understand these topics help us to become better problem solver. Second, we review the concepts of flowchart. Understanding the problem. To solve a given problem by using computer, you need to write a program for it. To write a computer program, you must know two things: what you want to computer to do, and I mean to tell a computer what you want it to do. The first part, also known as algorithm development, is often far more difficult than the second. For this reason, many tools such as flowcharts and pseudocode have been developed to help with this process. Next, the problem. A problem is an obstacle, difficulty, or challenge, or any situation that requires resolution. The resolution of which is recognized as a solution when there is difference between what should be and what is, then a problem occur. To make the problem definition easy, ask yourself some questions. For example, if you want to write a problem to find the average of 5 numbers, you can ask yourself following questions. As you can see on screen, some questions are given. What does average exactly means? How to calculate the average value? In this way, the problem can be defined precisely. Okay, understanding the problem. As I mentioned in start the slides, ke hamara jo ये सब्जेक्ट है, ये पढ़ने का बेसिकली पर्पस क्या है कि हम डेटा स्ट्रक्चर को अंडरस्टैंड कर सकें, एल्गोरिदम्स को समझ सकें, ठीक है. व्हाई इट इज़ नेसेसरी? इट इज़ नेसेसरी टू डिज़ाइन अ प्रॉब्लम, ठीक है. और इससे हमें प्रॉब्लम सॉल्विंग में इजी हो, इससे हम इजीली प्रॉब्लम सॉल्व कर सकेंगे. अब बेसिकली अंडरस्टैंड प्रॉब्लम, व्हाई इट इज़ नेसेसरी कि हमें एक प्रॉब्लम को क्यों अंडरस्टैंड करना चाहिए, ठीक है. वेन एवर वी राइट अ प्रॉब्लम, वी मस्ट नीड टू अंडरस्टैंड अ प्रॉब्लम. व्हाई? बिकॉज कंप्यूटर कैन नॉट अंडरस्टैंड एनी इंग्लिश, एनी उर्दू, एनी इटालियन एट्सेट्रा. कंप्यूटर जस्ट कैन अंडरस्टैंड मशीन लैंग्वेज, ठीक है, 0-1 और बाइनरी लैंग्वेज. सो कंप्यूटर को बताने से पहले हमें ये पता होना चाहिए
कि हमने क्या करना है और कंप्यूटर को हमने क्या कमांड देनी है और कंप्यूटर ने आगे से क्या करना है। तो हाउ कैन वी डू दिस, वी डू दिस बाय अ प्रॉम, ठीक है। हम उसके लिए एक प्रॉम लिखते हैं और एक प्रॉम को लिखने के लिए हमारे पास ये बेसिक चार चीज़ें हैं जो कि बहुत ज़रूरी हैं, ठीक है। फर्स्ट ऑफ ऑल अंडरस्टैंड प्रॉब्लम, यू मस्ट आइडेंटिफाई द प्रॉब्लम, व्हाट इज एक्चुअली प्रॉब्लम। लेट्स अगर इफ योर मदर सेज टू यू कि आप मार्केट जाओ और कुछ भी ले आओ, ठीक है। अब क्वेश्चन अराइज, मार्केट कैसे जाना है, पैदल जाना है, बाइक से जाना है, गाड़ी से जाना है, ठीक है। तो ये मार्केट तक जाना आपके लिए एक प्रॉब्लम हुआ, ठीक है। अब उसको आगे फिर उसका सलूशन निकालना है कि आपने उसके लिए कैसे जाना। सबसे पहले आपने अंडरस्टैंड वो प्रॉब्लम करना है कि प्रॉब्लम है क्या, फिर नेक्स्ट स्टेप। अब जब अंडरस्टैंड करने के बाद कि लेट्स अगर मैं आपसे कहती हूँ कैलकुलेट द एरिया ऑफ सर्कल, ठीक है। तो प्रॉब्लम क्या है इसमें, हमने एक सर्कल का एरिया कैलकुलेट करना है। तो सबसे पहले आपने उसको अंडरस्टैंड किया कि मैं आपसे क्या कह रही हूँ, आपने एक सर्कल का एरिया कैलकुलेट करना है। उसके बाद फिर फर्दर उसका सलूशन पे नेक्स्ट आते हैं। अब ये तो हो गया अंडरस्टैंड प्रॉब्लम, नेक्स्ट हमारे पास है एल्गोरिदम। एल्गोरिदम बेसिकली सीक्वेंस ऑफ स्टेप्स होते हैं, ठीक है। एल्गोरिदम इज़ अ सीक्वेंस ऑफ स्टेप्स, जो भी हम काम करते हैं, ठीक है। अब जो हमने प्रॉब्लम अंडरस्टैंड कर ली उसका जो सलूशन है, सबसे पहले हमने उसको स्टेप्स में लिखना है। लेट्स इफ आई वांट टू गिव यू अ रियल लाइफ एग्जांपल, ठीक है। अब सीक्वेंस का मतलब क्या है, लेट्स वी वांट टू मेक अ कॉफ़ी, ठीक है, और वी वांट टू मेक अ टी। अब हमने अगर चाय बनानी है तो उसके लिए सबसे पहले क्या करेंगे, हमने पानी लिया, ठीक है, उसमें शुगर ऐड की, उसमें टी ऐड की, उसमें मिल्क ऐड किया और उसको बर्नर पे रख दिया या फ्लेम पे रख दिया, ठीक है। तो ये एक स्टेप्स थे, एक सीक्वेंस थी, एक रेसिपी थी टी बनाने की। तो इसी तरह जो आपके पास प्रॉब्लम है, प्रॉब्लम के सॉल्यूशंस को हम एक स्टेप्स में सॉल्व करते हैं। थर्ड थिंग इज़ फ्लो चार्ट। फ्लो चार्ट बेसिकली क्या है, द ग्राफिकल रिप्रेजेंटेशन ऑफ प्रॉम इज़ कॉल्ड फ्लो चार्ट। अब जो आपने प्रॉम लिखा, ठीक है, जो आपने एल्गोरिदम बनाया, अब उस एल्गोरिदम को हम फ्लो चार्ट की फॉर्म में लाएंगे। फ्लो चार्ट बेसिकली नंबर ऑफ सिंबल से बनते हैं, ठीक है। एक फ्लो होता है जो आपको इजीली, जिससे आप उसको अंडरस्टैंड कर लेते हो। और लास्ट एंड मेन थिंग इज़ अ सुडो कोड। अब जो हमने ये सारा पहले प्रॉब्लम को आइडेंटिफाई किया, फिर एल्गोरिदम बनाया, फिर उसका फ्लो चार्ट बनाया, अब फ्लो चार्ट से हम इसका कोड लिखते हैं और इट इज़ अ मेन पार्ट ऑफ द प्रॉम, ठीक है। फिर हम सुडो कोड यानी यहाँ पे आके हम प्रॉम लिखते हैं, गॉट इट, ओके। फिर हम लोगों ने उस सीक्वेंस में उस टी को कंप्लीट किया, ठीक है, यानी कि उसके लिए एल्गोरिदम था। अब फिर थर्ड पार्ट क्या है उसका, प्रॉम को डिज़ाइन करने का थर्ड पार्ट जो है वो फ्लो चार्ट है। फिर हमने देखा कि फ्लो चार्ट जो हम एल्गोरिदम लिखते हैं, फिर उसका नेक्स्ट फ्लो चार्ट बनाते हैं और फाइनल जो है वो हमारे पास है सुडो कोड या प्रॉमिंग या प्रॉम कोडिंग, ठीक है। होपफुली समझ आ गई होगी। अब नेक्स्ट हम देखते हैं, नेक्स्ट लेसन में इंशाल्लाह वी विल कवर्ड प्रॉब्लम एनालाइज, प्लान एंड सॉल्यूशंस। और होपफुली आज का लेक्चर आपको समझ आ गया होगा। अगर आप लोगों ने नेक्स्ट लेक्चर को समझना है तो सारे लेक्चर्स को सीक्वेंस में लेकर चलें, कोई भी लेक्चर इसमें स्किप नहीं करना, क्योंकि सारे एक दूसरे से रिलेटेड हैं। ओके, नेक्स्ट तक के लिए अल्लाह हाफिज़, अपना ख्याल रखिएगा।